मैं गई थी पापा के साथ म्यूजिक सुनने, लेकिन मुझे पता नहीं था कि वहां जाके ऐसा होगा। वहां जाके पता चला कि यहाँ पे सब अपनी मर्जी से गाने सुना रहे हैं। हमें तो पता भी नहीं था कि यहाँ पे गाना सुनाने का प्रोग्राम चल रहा है। फिर मैंने सोचा चलो सबके कान फाड़े जाए, मैं भी गा देती हूँ। उसके बाद में फिर पापा सीरियस हो गए, बोले नहीं अब तो तू गा ही दे। मैंने बोला क्या गाऊँ, मुझे कुछ नहीं पता क्या गाना है। बोले जो आता है गा दे। फिर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करना है, लेकिन फिर मैंने हाँ कर दी। मैं सोचा गा देती हूँ, कौन मुझे जानता है यहाँ पे। फिर मैं बहुत नर्वस थी क्योंकि कोई प्रैक्टिस नहीं, कोई कुछ नहीं। फिर मैंने फॉर्म भरा, मैंने नहीं, पापा ने भरा, पर मैं दिखाऊंगी ऐसे कि मैंने भरा फॉर्म। उसके बाद 10-15 घंटे तक वेट करने के बाद में हम लोगों को चांस मिली। फिर मैं आई, मैंने गाया। अगर आप लोगों को ये वाला वीडियो देखना है गाते हुए तो मेरे को बता देना, मैं अपलोड कर दूंगी। एंड उसके बाद में फिर ठीक ही था, और मैंने सर्टिफिकेट लिया, हाँ जैसे मुझे ही मिला सर्टिफिकेट। फिर हम घर चले गए। धन्यवाद मेरा चीटी जैसा ब्लॉग देखने।